नमस्कार दोस्तों, मैं उजाला कटारिया और आप देख रहे हैं योगा लाइफ। आज मैं आपके साथ भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में डिस्कस करूंगी। भस्त्रिका प्राणायाम में क्या होता है, इसमें हमारे सर से लेकर चेस्ट तक के जितने भी रोग हैं वो दूर होते हैं, जैसे कि सर भारी रहना, सर दर्द रहना, जुकाम रहना, सांस लेने में दिक्कत होना, चेस्ट रीजन में कोई प्रॉब्लम होना, कफ से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं we can get rid of all the problems। भस्त्रिका प्राणायाम करने से चेहरे पर चमक आती है, एक ग्लो आता है, ये सांस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है उसे दूर करता है। एक चीज़ ध्यान में रखेंगे, अगर आपका सर दर्द गर्मी की वजह से हो रहा है तो इस प्राणायाम को ना करें, क्योंकि भस्त्रिका प्राणायाम क्या करती है, बॉडी में हीट को प्रोड्यूस करती है। 2-3 वेरिएशंस है इस प्राणायाम की, पर मैं आपके साथ एक वेरिएशन डिस्कस करूंगी जिसमें हम अपनी सांसों और हाथों को एक साथ मिलाकर इस प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। अगर आप हाई बीपी के पेशेंट हैं तो इस प्राणायाम को बहुत ही धीमी गति के साथ करना है और ध्यान रखते हुए, हर चीज़ को ध्यान रखते हुए कोई भी आसन है या प्राणायाम है उसको करिए। सो लेट्स स्टार्ट हाउ टू डू भस्त्रिका प्राणायाम। सबसे पहले अपने हैंड्स को अपने शोल्डर के सामने इस तरह से प्लेस करेंगे, हथेलियाँ सामने की तरफ खुली रहेंगी। हाथों की मुट्ठी बंद करनी है, बिल्कुल टाइट नहीं होनी चाहिए, लूज मुट्ठी रखेंगे, ऐसे सिर्फ उंगलियों को ऐसे मोड़ कर रखना है। और क्या करना है, सांस लेते हुए ऊपर जाएंगे और अपनी जो बाजुएं हैं उसको खोलेंगे ओवर द हेड। सबसे पहले एक बार देखें, सांस छोड़ते हुए वापिस आएंगे अपनी पहली पोजीशन पे। इसमें जो है एक लोहार की धोंकनी जैसी आवाज आती है। फोर्सफुली इनहेल करना है, फोर्सफुली एक्सहेल करना है। डेफिनेटली जो ऑक्सीजन का लेवल है वो शरीर में बढ़ेगा। हम सिर्फ इतना सा ब्रेथ है जो लेते हैं, इतनी सी ऑक्सीजन अंदर लेकर जाते हैं। इस प्राणायाम से क्या होगा, ऑक्सीजन ज्यादा मात्रा में अंदर जाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा मात्रा में बाहर आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस प्राणायाम को। मैं आपको पहले इसके 10 स्ट्रोक्स करके दिखाऊंगी। ढीली मुट्ठी कंधों के सामने, विद द इनहेल आर्म स्ट्रेट, विद द एक्सहेल कम बैक। पूरा इनहेल एक्सहेल का प्रोसेस जो है, नाक से ही सांस लेना है, नाक से ही सांस छोड़ेंगे, मुंह बिल्कुल बंद रहेगा। सांस लेते हुए हाथ ऊपर गया, मुट्ठियां खुल गई। सांस छोड़ते हुए वापस आए, मुट्ठी फिर बंद हो गई और दोनों एल्बोस को यहाँ पे लाके पूरा स्टक करेंगे। इसको आप 10 राउंड्स के 10 टाइम्स जो है वो 3 स्टेप्स में भी कर सकते हैं। इट्स टोटली डिपेंड्स ऑन यू। बीपी हाई वाले पेशेंट इसको बहुत धीरे धीरे करें, इस प्रकार। इस तरह से। अगर आपको बीपी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इजीली इसको अपनी स्पीड के साथ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं करना, बहुत कम नहीं करना। स्टार्टिंग में 3 राउंड्स करें 10-10 के, फिर विद द प्रैक्टिस यू कैन इंक्रीज 20 टाइम्स, 30 टाइम्स, 30 टाइम्स के 3 राउंड्स कर लिए। तो अगर आपको किसी भी प्रकार की अस्थमैटिक प्रॉब्लम है, कफ प्रॉब्लम है, तो इस प्राणायाम को ज़रूर करें। और आंखें बंद करेंगे तो वो आंखें बंद करके करेंगे तो बहुत अच्छा इफेक्ट मिलेगा। पूरे ध्यान के साथ अपनी आती जाती हुई श्वास को ध्यान से देखें, कॉन्सेंट्रेट करें, देन डेफिनेटली यू गेट द पॉजिटिव रिजल्ट। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।